हाँ जी, राम राम। आपा एक छत वाला पक्खा उतारे है, वो घुमा को नहीं, रिपेयर करे है। वो पक्खो है ने नीचे उतार लिया छत पर हूँ। वो देखो इंगा यहाँ बेरिंग टूट रहे, नीचे बेरिंग वही टूट रहे है, ऊपर लो बेरिंग भी जाम हो। तो इन बाडा कट्टी करके आप इतने ऊपर नट गाल दिया, सागे ऊपर बेरिंग गाल दियो, एक जुगाड़ करके नीचे बेरिंग गाल दियो। जुगाड़ करो है जी, वो 9 लगावार तो 3035 हो कम से कम आवार। आप इन सस्ता में तैयार कर दियो। जुगाड़ करिए, आपने जुगाड़ किया लगे थाने लाइक कर दिया, पसंद आवे तो चढ़ा रखे नहीं चक्री। वो तो कुछ ज़्यादा ही घूमने लग गयो, उड़ सी लगे।